मेरा दावा है कि आज से पहले कभी आपने ये वीडियो नहीं देखी होगी और ना ही इस तरह की वीडियो आपने यूट्यूब पर देखी होगी। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पाकिस्तान के वो फाइटर जेट्स जो रिटायर्ड हो चुके हैं। इनमें पहले नंबर पर है F-86, दूसरे नंबर पर है F-104, तीसरे नंबर पर है F-6 या फिर JJ-6, चौथे नंबर पर है J-7 या F-7, पांचवें नंबर पर है Q-5, छठे नंबर पर है B-57, सातवें नंबर पर है हॉकर C और आठवें नंबर पर है सुपर मरीन अटैकर। यहाँ आपको एक चीज़ हाईलाइट करते चलें कि सुपर मरीन अटैकर पाकिस्तान एयरफोर्स का पहला फाइटर जेट भी है। इसके बाद आता है वेम्पायर और उसके बाद है ग्लोस्टर मेटोर। 11वें नंबर पर है T-33 और 12वें नंबर पर है डॉगलस। ये पाकिस्तान के वो फाइटर जेट हैं जिनके नाम से शायद आप कभी वाकिफ़ ना हों, लेकिन अब ये पाकिस्तान एयरफोर्स का हिस्सा नहीं है क्योंकि ये अब रिटायर्ड हो चुके हैं।